तो हे गाइस, वेलकम टू ब्लॉग। तो आज के ब्लॉग में आपको स्वागत है। और आज के ब्लॉग में मैं आपको अपने गांव का टूर देने वाला हूं, जो कि मैं अभी हूं खेत में। और आज रात से बहुत बारिश हुआ है और इस कारण बस यहां पे पूरा पानी पानी हो गया है। तो मैं अपने कैमरामैन को कहूँगा कि वो थोड़ा दिखा दे पानी को। तो यहाँ पे बहुत सारा पानी हुआ है। और मैं एक चीज़ और आपको दिखाने वाला हूँ, जो कि मेरा गांव बभनी में पड़ता है, महाराजगंज ज़िले में, और ये है यूपी में। और यहाँ पे मैं जिस गांव में हूँ, यहाँ से नेपाल सिर्फ 4 किलोमीटर दूर है। और मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि यहाँ से माउंट एवरेस्ट तो नहीं कहेंगे, लेकिन पहाड़ जो है वो यहाँ से दिखता है। और अभी इस वक्त इतना साफ़ हुआ है कि आप लोग देख के कहेंगे वाह। तो कैमरामैन प्लीज़, वाह गाइस, देख सकते हैं, एनर्जेटिक एंड क्या ही मस्त